मैं एक बिल्ला हूँ और एक सांड यानी बेल मेरे को बहुत ज्यादा परेशान करता है। मेरे को पकड़ के इसने बंदी बना लिया है। मैं अभी फोन करके शेरा को बुलाता हूँ। प्लीज मेरे को बचाओ शेर, प्लीज प्लीज शेर दोस्त मेरे को बताइए और मेरे को इस बल बुद्धि से बचाकर हमारी जनरेशन को हेल्प कीजिए। लेकिन बेल ने अपनी बेल, यह सांड नहीं बेल है, दिमाग इसका तेज है, बुद्धि लगाकर शेर को गड्ढे में डालकर उसे भी लटका दिया। अब आगे क्या होगा, विस्तार से पूरी कहानी देखिए। इस बात पर लाइक सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों।